प्राचीन काल की बात है पद्मपुर गाओं में मुकुंद नाम का एक नाई रहता था मुकुंद प्रतिदिन बाजार के समय क्रेता विक्रेता का केश और डाधी बनाया करता था और उससे जो कुछ भी प्राप्त होता था उसी से उसके परिवार का पूरा भरण पोशन चल जाया करता था रोज रोज का ये बेसवात खाना अच्छा नहीं लग रहा है खाने में कान खोल के सुन लो कल जाके बजार से मचली नहीं लाए तो फिर देख लेना तुम्हारी चमडी उधेर के ही बना दूंगी मचली का भाव क्या है जी? तीन रुपे किलो कुछ सस्ता में नहीं होगा क्या एक दम ताजी मचली है ताजा है तो मखी क्यों बैठी ये देखिए बाबुजी इतना बहस मत कीजिए उहां पे जींगा मचली है सड़ी हुई ले जाइए पैसा नहीं देना होगा कितना बदबु देरा बेवकुफ इंसान बज़ार में ताजी मचली नहीं मिली थी क्या? हाँ पाया था तो लाया क्यों नहीं? तुम तो बोली नहीं ताजा लाओंगा किसाड़ा? मैं बोली थी ना मचली नहीं मिलेगा खाने को तो तेरी चमडी उधेर के बनाओंगी रुक तेरी चमडी उधेर रही हुँ चमडी तो लोग पांसुल से छुडाते हैं तेरी चमड़ी उधेरने के लिए बोली थी किस से उधारूंगी ये तो नहीं कई थी इसलिए मैं तेरी चमड़ी जाड़ू मारके उधेरूंगी अरे बाप्रे मुझ जो से कहीं के मुझसे बच के कहां जाएगा तु रूप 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 कि मैं किसी तरह से आज बज निकला चलू उस बर्गत के नीचे थोड़ा आराम कर लेता हूं बहुत दिन बाद एक खट्टा खटा आदमी दिखाई दिया है आज बहुत दिन बाद एक आदमी का माज खाने का मिलेगा हाँ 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 आज में तू को खाऊँगा तुम कौन हो जी मैं भूत हूँ तू भारा ही गर्दन मरोडगा खून प्यूँगा नहीं हिम्मत हारने से नहीं चलेगा तुम्हारी हिम्मत तो कम नहीं है जानते हो तुम्हारे जैसे मैं पहले एक भूत पकड़ा है रुको दिखाता हूँ यह देखो दिखाई दिया अब तुम्हारी बारी है ना ना भाई अब मैं खून नहीं पिऊंगा अब मैं जा रहा हूँ वादा करता हूँ कि तुम्हारे कोई नुक्सान नहीं पहुंचाऊंगा तुम जो चाहोगे वह तुम्हें तुम्हाँ ठीक है अब तुम मुझे एक घड़े मुहर दो ठीक है ठीक है मैं अभी दे रहा ह अब भी ये लो अब मुझे छोड़ दो मेरे भाई ठीक है अब जाओ भगो यहां से अरे माम रे मामा हाँ हाँ क्या बोल रहे हो एक गड़ा सोना हाँ एक गड़ा मोहर यह देखो यह बगवान कितना सारा सोना है भूत के दिये हुए एक गड़ा मोहर को पाकर मुकुंद आज उस इलाके का सबसे बड़ा आदमी बन गया है पर बनादा एक गड़ा मोहर को पाकर मोहर बगवान कितना आज है झाल झाल